तो सोचा ही थी कि आज ट्रैक्टर की बैटरी डाउन हो जाएगी, इसलिए मेरे को ट्रैक्टर चलाना पड़ेगा। मेरे आज के दिन की शुरुआत कुछ यूं होती है कि अंकल जी के बाइक में बैटरी डाउन हो गई थी, तो मेरे को बाइक चलाना था। मैं फालतू में बाइक लेके निकल जाता हूँ शहर में। फिर मैं विचार करता हूँ कि अपन दुकान पे चलते थे, मैं निकल जाता हूँ अपनी दुकान की तरफ। दुकान पहुंचने के बाद मैं देखता हूँ कि एक ट्रैक्टर आया था काम करवाने के लिए, वो उसका काम पापा कर रहे थे, मेरे को कोई काम नहीं था दुकान पे। फिर मैं निकल जाता हूँ इधर उधर घूमने के लिए। मेरे पास दाऊ जी के लड़के का कॉल आ जाता है कि मैं स्टेशन पे खड़ा हूँ, तो मेरे को लेने आ जाता है और मैं चला जाता हूँ स्टेशन पे लेने के लिए। और इसको और मेरे को काम सिर्फ घूमने का होता है, हम दोनों सिर्फ घूमते पढ़ाई के नाम पे। आने के बाद देखता हूँ कि अपने ट्रैक्टर में भी बैटरी डाउन है, तो मैं थोड़ा ट्रैक्टर चलाने लग जाता, क्योंकि अपने बैटरी भरनी जरूरी है ट्रैक्टर में। तो फटाफट से मैं चलाने लग जाता अपना ट्रैक्टर। अंकल जी के वहाँ ट्रैक्टर घुमा ही रहा था कि अंकल जी कह रहे मेरी ट्रॉली फंस गई है, तो तू निकाल के दे दे। तो मैं अंकल जी को ट्रैक्टर से ट्रॉली निकाल के दे देता हूँ और आज का दिन हमारा यहीं पर खत्म हो जाता है।